नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज आपको एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी इस वीडियो में देने वाला हूँ। HPGIT पोस्ट कोड 817 का जो टाइपिंग टेस्ट जो हुए थे, तो उनका रिज़ल्ट जारी कर दिया गया है। और जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं, आपको पूरी जानकारी बताएंगे। कितने कैंडिडेट्स को जो है अब नेक्स्ट जो प्रोसेस होने वाला है उसके लिए बुलाया गया है। तो ऑफिशियली अपडेट आपको बताएंगे आज 1 जुलाई 2022 की। तो आप सभी को पता ही है कि जो रिटन एग्ज़ाम का रिज़ल्ट है वो भी 1 जुलाई 2021 को निकला था। तो आज इन्होंने 1 जुलाई 2022 को पूरे 1 साल के बाद जो है इन्होंने टाइपिंग टेस्ट का जो रिज़ल्ट है वो जारी किया है। तो पूरी जानकारी बताएंगे कितने कैंडिडेट्स ने टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया है और कितने जो है अब बुलाए गए हैं कैंडिडेट। तो पूरी जानकारी आपको बताते हैं। तो दोस्तों, ये आप देख पा रहे होंगे, आज ही ये रिज़ल्ट जारी किया गया है 1 जुलाई 2022 को। तो यहाँ पे रिज़ल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट जो कंडक्ट करवाए गए थे 14/7 से 26/8/2021 और 1 फरवरी से 24 फरवरी और 2 मार्च से 22/6/2022 तक जो भी रिटन एग्ज़ाम के बाद जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं, तो वो टाइपिंग टेस्ट की इन्होंने डेट्स यहाँ पे बता रखी हैं। और जो ये टोटल पोस्टें थी GOIT की, आप सभी को पता ही है कि 1867 थी। तो इसमें से अब इन्होंने यहाँ पे जो टाइपिंग का जो कैंडिडेट्स बुलाए हैं वो इन्होंने इस हिसाब से बुलाए हुए हैं। यहाँ पे 1388 पोस्ट के हिसाब से यहाँ पे बुलाए हुए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एग्ज़ाम 21 मार्च 2021 को हुआ था। उसके बाद यहाँ पे 19,028 कैंडिडेट्स जो है वो शॉर्टलिस्टेड किए गए थे। तो यहाँ पे इन्होंने जो 4 कैंडिडेट्स वर शॉर्टलिस्टेड लेटर बाय द कमीशन ऑन द बेसिस ऑफ देयर रिप्रेजेंटेशन, उसके बाद जो है ये 4 कैंडिडेट जो है इन्होंने ऐड किए हैं। और 19,024 कैंडिडेट पहले थे और ये 1:10 की रेशो में टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाए गए थे। तो अब यहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट है क्वालिफाई किया है कैंडिडेट्स ने, वो 9,573 कैंडिडेट्स जो थे उनने टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया है। उनमें से 4,332 कैंडिडेट्स जो हैं ये इन्होंने बुलाए हैं 1:3 1:4 के हिसाब से इन्होंने कैंडिडेट्स से बुलाए हैं। तो ये प्रोविजनली शॉर्टलिस्टेड फॉर फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस के लिए ये इवैल्यूएशन प्रोसेस जो होने वाला है बेसिस ऑफ मेरिट ऑफ रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट की मेरिट के हिसाब से जो है ये कैंडिडेट्स के इन्होंने रोल नंबर यहाँ पे बता रखे हैं। तो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, आपका रोल नंबर जो है उसको आप देख लें कि इसमें है या नहीं। ये पूरी मैं आपको बता देता हूँ। नीचे इन्होंने जो इवैल्यूएशन शेड्यूल जो है ये डाल देंगे और इवैल्यूएशन डेट जो है आपको बता देते हैं कब से शुरू होने वाली है। तो ये काफ़ी लंबी PDF है, तो ये इन्होंने एंड में बता रखा है। यहाँ पे आपको बताते हैं पूरा। यहाँ पे इन्होंने नोट बताया हुआ है कि 3 कैंडिडेट्स वेरिंग रोल नंबर्स यहाँ बता रखे हैं इन्होंने, हु वर एग्जेम्प्टेड बाय द कमीशन फ्रॉम टाइपिंग स्किल टेस्ट हैव आल्सो बीन शॉर्टलिस्टेड फॉर फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस। तो यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है 15 मार्क्स इवैल्यूएशन प्रोसेस जो होगा सक्सेसफुल कैंडिडेट्स विल बी कंडक्टेड विद इफेक्ट फ्रॉम 1 अगस्त से 31 अगस्त तक जो है ये डॉक्यूमेंटेशन इवैल्यूएशन होगी। तो ये HPSSC हमीरपुर में ही होगी, सुबह 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगी। तो 1 अगस्त से 31 अगस्त तक चलेगी। तो ये जो रिज़ल्ट है ये डिक्लेयर किया गया है एज़ पर गवर्नमेंट क्लैरिफिकेशन डेट 26/6/2022 एंड द रिजर्व राइट ऑफ द कमीशन इन द एडवर्टाइजमेंट एंड इज़ सब्जेक्टेड टू द फाइनल आउटकम ऑफ रिलेटेड पेंडिंग कोर्ट केसेस जो हैं उसके बाद ही जो है ये फाइनल रिजल्ट का जो होगा वो अगला प्रोसेस करेंगे। तो यही आपको अपडेट देनी थी। आई होप आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। जय हिंद, जय हिमाचल।